हेलो दोस्तों, मैं शिवा हूँ। मेरे चैनल पर आपको फैक्ट से जुड़े वीडियोस मिलेंगे। अगर आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए घंटी के बटन को दबाएं। कृपया मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें। आज आपको कुछ मजेदार फैक्ट्स के बारे में जानने को मिलेंगे। नंबर 1, गर्मी पानी ठंडे पानी की तुलना में तेजी से बर्फ में बदल सकता है। नंबर 2, मोनालिसा पिक्चर की कोई आईब्रोज ही नहीं है। नंबर 3, द क्विक ब्राउन फॉक्स जम्प्स ओवर द लेजी डॉग। इस सेंटेंस में अंग्रेजी भाषा का सारे लेटर्स का यूज हुआ है। नंबर 4, शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी जीभ होती है। नंबर 5, चींटी 12 घंटे में लगभग 8 मिनट आराम करती है। नंबर 6, जब चंद्रमा सीधे आपके सर के ऊपर होगा तब आपका वजन थोड़ा कम हो जाएगा। नंबर 7, रेगिस्तान में उड़ता रेत से खुद को बचाने के लिए ऊंटों की 3 पलकें होती है। नंबर 8, अंग्रेजी भाषा में केवल 2 शब्द है जिनमें 5 वावेल्स यूज हुआ है और वो 2 शब्द है एब्स्टेमियोस एंड फेसेटियोस। नंबर 9, सभी महाद्वीपों के नाम उसी लेटर से समाप्त होती है जिससे वो शुरू होती है। नंबर 10, अमेरिका में प्रत्येक व्यक्ति के लिए 2 क्रेडिट कार्ड होती है। नंबर 11, टाइपराइटर सबसे लंबा शब्द है जिससे कीबोर्ड के फर्स्ट रो का लेटर्स को यूज करके बनाया जा सकता है। नंबर 12, -40 डिग्री सेल्सियस बिल्कुल -40 डिग्री फ़ारेनहाइट के समान है। नंबर 13, चॉकलेट कुत्तों को मार सकती है क्योंकि इसमें थियोब्रोमाइन होता है जो कि कुत्तों की हार्ट और नर्वस सिस्टम को खराब कर सकता है। नंबर 14, महिलाएं पुरुषों की तुलना में लगभग 2 गुना पलकें झपकती है। नंबर 15, आप अपनी सांसों को रोककर खुद को नहीं मार सकते। नंबर 16, क्या आपको पता है जब आप छींकते हैं तो बड़े लोग आपको क्यों आशीर्वाद करते हैं या फिर गॉड ब्लेस यू कहते हैं? क्योंकि आपका दिल 1 मिली सेकेंड के लिए रुक जाता है, इसीलिए बड़े लोग आपकी लंबी उम्र के लिए आशीर्वाद करते हैं और गॉड ब्लेस यू कहते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। प्लीज लाइक एंड शेयर माई वीडियो, subscribe my channel. Thank you.